ले जीगू जल्दी जल्दी सुखा दे कपड़े, फिर मैं तेरा लहंगा भी सिमूंगी। आज तो बहुत अजीब सी स्मेल आ रही है मम्मी कपड़ों में से। हाँ स्मेल तो आवा है, अपना तो पानी भी सुथरा हुआ सप्लाई का, मशीन में कोई गड़बड़ तो नहीं देखा। हाँ मम्मी मशीन में ही गड़बड़ है, ये देखो कितनी गंदी हो रखी है। गंदी के जमा माँ गंदी हो रही है, देखिए कुकर गड़बड़ जम रहा है इसमें, इसका क्या इलाज कराई वे? इसका इलाज है मम्मी, ये देखो अर्बन वाइप का वॉशिंग मशीन क्लीनर। इसके टब में मम्मी 100 ml सोल्यूशन डालना है और पूरे एक फुल साइकिल तक वॉश करना है और बस पानी ड्रेन करके एकदम साफ हो जाएगी और जो बचा कुचा रेसिड्यू है वो भी साफ कर देना है। और मशीन एकदम चकाचक होगी, नू लाग गया जणू नहीं लाई। हाँ ये देखो कितनी साफ होगी, सारे पुर्जे पुर्जे चमक उठे इसके, तो दिखा कुकर चमके लगे हैं। ये क्लीनर मंथली यूज करने से मम्मी वॉशिंग मशीन की लाइफ भी बढ़ती है और कपड़ों को भी रेसिड्यू से प्रोटेक्ट करता है। अगर आप सबको भी इस प्रोडक्ट का लिंक चाहिए तो कमेंट कर देना।